Hello everyone and a very good morning to all of you. Welcome back once again to the session PIB 24/7. I am Manish Mishra. And guys, in today's session, we are going to discuss about the Global Forest Resources Assessment 2020 that was released by FAO, UN FAO. And there is an app that was launched recently, jiska naam hai Kurma app. We are discussing about this in this session today. And also there is an MOU that has been signed between TriFed and IIT Delhi for the implementation of Unnat Bharat Abhiyan. So we are discussing all these things today in detail. So do watch the complete session. Now let's start with the question number one. The Ministry of Defence has issued the formal government sanction letter for grant of permanent commission to women officers in the Indian Army. What is correct about the permanent commission? So recently guys, Ministry of Defence ne jo women officers hai unke liye permanent commission allow kar diya hai in the Indian Army. So hume batana hai ki what is correct about the permanent commission. Okay, so let us discuss about this news. So recently government ne sanction kar diya hai permanent commission to women officers in Indian Army, which paves the way for empowering women officers to shoulder larger roles in the organization. Isse pehle ye hota tha ki jo women officers thi unko log keval short service commission ke liye rakha jata tha for a period of 10 years. Right. और ये 10 years that can be extendable up to 14 years. जो इससे पहले का provision था, in that provision women can serve Indian Army only up to 10 years for short service commission, and this 10 years can be extendable up to 4 years, और जो कि total कितना हो जाता था 14 years. But now government sanctions permanent commission to women officers in Indian Army. Right. And ये जो order है, this order specify grant of permanent commission to only those women officer who are in the short service commission in all the 10 streams of the Indian Army. Okay, Indian Army ki jo 10 total 10 streams hai un sabhi ke andar is short service commission ko permanent commission mein convert kar diya jayega for the women officers. Now guys, if you talk about the permanent commission, so what do you mean by permanent commission? So permanent commission, it means a career in the army till you retire. Okay, and currently the retire age in the Indian Army is how much? 60 years. All right. जो परमानेंट कमीशन होता है उसका मतलब ये होता है दैट यू कैन सर्व योर कंट्री टिल द एज ऑफ 60 इयर्स एज ऑफ नाउ, बिकॉज अभी जो रिटायरमेंट एज है दैट इज हाउ मच 60 इयर्स. राइट, दिस इज द मीनिंग ऑफ परमानेंट कमीशन. एंड अर्लियर प्रोविजन आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट बिफोर द लेटेस्ट सैंक्शन वुमेन वर अपॉइंटेड इन द आर्मी फॉर द 10 ईयर दैट कैन बी एक्सटेंडेड बाय फर्दर 4 ईयर्स. तो टोटल 14 ईयर्स के लिए वुमेन सर्व कर सकती थी इंडियन आर्मी में, बट नाउ they can serve up to the age of 60 years. Okay, and so therefore guys, the correct answer should be was what is correct about the permanent commission, a career for women in the army till the retirement age of 60 years. This is absolutely correct. So hamara jo correct answer hai wo yahi hona chahiye, because humse ek hi correct statement pucha hai. And guys, Ministry of Defense is headed by Rajnath Singh. His Lok Sabha constituency is Lucknow. And Indian Army is headed by Indian Army Chief is General Karam Manoj मुकुंद नरवाने, एंड एयरफोर्स चीफ इज़ आरकेएस भदौरिया, एंड ऑफ कोर्स नेवी के जो चीफ है दैट इज एडमिरल करमबीर सिंह. ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर टू, विच इज अबाउट द कुर्मा मोबाइल ऐप. सो कुर्मा इज अ मोबाइल बेस्ड ऐप एम्ड एट टर्टल कंजर्वेशन विच वॉज लॉन्च ऑन द वर्ल्ड टर्टल डे. एंड कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट विद रिस्पेक्ट टू द फीचर्स एंड आइडेंटिफाई विच आर नॉट करेक्ट. हमें नॉट करेक्ट स्टेटमेंट्स बताने हैं, नॉट करेक्ट फीचर्स बताने हैं ऑफ द रिसेंटली लॉन्च्ड कुर्मा मोबाइल ऐप. राइट, सो गाइज, दिस ऐप हैज़ बीन लॉन्च्ड फॉर द कंजर्वेशन ऑफ टर्टल्स. ये किसके लिए लॉन्च किया गया है? कंजर्वेशन ऑफ टर्टल्स के लिए लॉन्च किया गया है. एंड दिस ऐप हैज़ बीन डेवलप्ड बाय इंडियन टर्टल कंजर्वेशन एक्शन नेटवर्क प्लस वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी इंडिया प्लस टर्टल सर्वाइवल अलायंस इंडिया. ओके, इन तीन ऑर्गेनाइजेशन ने मिलकर इस ऐप को डेवलप किया है. Now under this app, 29 species of freshwater turtles and turtles of India will be covered, and this app will provide information on turtle identification, distribution, vernacular names and threats. जो भी turtles के लिए अभी threats हैं या in future में जो भी threats होंगे, all these information will be provided in this app. Now if you talk about the objectives of this app guys, so it will provide a database to identify the species of turtle to all the users. जितने भी users उसको use करेंगे उनको एक database provide कराया जाएगा so that they can identify a particular species. It will also provide the location of the nearest rescue center for the turtles, and also it will advise about the conservation strategies that should be followed for the conservation of turtles. Right, so these are the objectives जिसके वजह से इस app को launch किया गया है.
एंड गाइज इफ वी टॉक अबाउट द स्टेटस ऑफ टर्टल ट्रैफिकिंग, सो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है ट्रैफिक, जो कि वाइल्ड लाइफ से, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन का से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है. सो ट्रैफिक ने एक रिपोर्ट रिलीज करी थी एंड अकॉर्डिंग टू दैट रिपोर्ट एटलीस्ट 200 टॉर्टोइजेस एंड फ्रेश वाटर टर्टल्स फॉल प्रे टू इलिसिट पोचिंग एंड स्मगलिंग एवरी वीक. हर हफ्ते कम से कम 200 टॉर्टोइज और फ्रेश वाटर टर्टल्स ऐसे हैं जिनकी इलिसिट पोचिंग या फिर स्मगलिंग की जाती है. टॉर्टोइज एंड फ्रेश वाटर टर्टल्स आर अमंग द मोस्ट ट्रैफिक्ड इन द कंट्री एंड ओवर 111,000 टर्टल्स पोस्ड और स्मगल्ड बिटवीन सेप्टेम्बर 2009 एंड 2019. ऑल दीज डेटा गाइज आपके एग्जाम के लिए इतना रेलिवेंट नहीं है, बट येस अगर आपको कभी एक जनरल आइडिया चाहिए होगा स्टेटस ऑफ टर्टल ट्रैफिक का, सो यू कैन यूज दीज पॉइंट्स. राइट, सो देयरफॉर गाइज नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन. क्वेश्चन वॉज वी हैव टू आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग द फीचर्स ऑफ द ऐप. So statement one is it provides users a database to identify 29 species of freshwater turtles and tortoises of India. Yes, it provides information on 29 species. Okay, it provides the location of the nearest rescue center. Yes, and it also advises about the conservation strategies. So therefore, all the statements are correct, which means option D is the correct answer. Now let's move on to question number 3, which is about the MOU signed between TriFed and IIT Delhi to implement Unnat Bharat Abhiyan. So the question is, which of the following is not an objective under the agreement for tribal forest dwellers? Okay, इनमें से क्या objective नहीं है इस agreement का? Okay, so now let us discuss about this. So recently TriFed, which stands for Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India, has signed this agreement, this MOU with IIT Delhi to implement Unnat Bharat Abhiyan. और इसमें एक organization और है साथ में जिसका नाम है Vijnan Bharati. विज्ञान भारती, विच इज अ स्वदेशी साइंस मूवमेंट, इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस एमओयू. सो इन तीन लोगों का मिलकर एमओयू हुआ है, ट्राइफेड, आईआईटी दिल्ली और विज्ञान भारती. एंड दिस एमओयू हैज बीन डन टू बूस्ट द लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज एंड इनकम जनरेशन फॉर ट्राइबल कम्युनिटीज. बेसिकली जो एक बंधन योजना है जो कि ट्राइफेड और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा चलाई गई थी, ताकि जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स होते हैं दैट इज प्रोड्यूस्ड बाय द ट्राइबल कम्युनिटीज, उसकी मार्केट को सपोर्ट करा जाए, उसकी मार्केट को बढ़ावा दिया जाए. सो उसी वंदन योजना को सपोर्ट करते हुए दिस एग्रीमेंट वॉज साइंड अंडर द वंदन प्रोग्राम ऑफ ट्राइफेड टू एक्सेस रिसर्च वर्क टू सेवरल इंस्टीट्यूशन दैट आर पार्ट ऑफ उन्नत भारत अभियान, ताकि जो वंदन योजना है ट्राइफेड का, वंदन प्रोग्राम है ट्राइफेड का, उसको बढ़ावा मिले, दैट विल गेट अ बूस्ट. ओके, एंड इफ यू टॉक अबाउट द बेनिफिट्स, सो गाइज देर आर अ लॉट ऑफ बेनिफिट्स विद दिस एग्रीमेंट. द ट्राइबल ड्वेलर्स एंगेज्ड इन MFP माइनस फॉरेस्ट प्रोड्यूस विल बी एबल टू एक्सेस न्यूअर प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजीज, बिकॉज जो यूनिवर्सिटीज है उनको कनेक्ट कर दिया जाएगा टू दीज ट्राइबल फॉरेस्ट ड्वेलर्स. उनको सिखाया जाएगा अबाउट द माइनस फॉरेस्ट प्रोड्यूस, किस किस तरीके की टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जा सकता है. दे विल गेट नॉलेज अबाउट द प्रोडक्ट इनोवेशन, दे विल गेट मेंटरशिप एंड दे विल बी प्रोवाइडेड ट्रांसफॉर्मेशनल डिजिटल सिस्टम्स एंड हैंड होल्डिंग. सो ऑल दीज आर बेनिफिट्स ऑफ दिस MOU. एंड गाइज इफ यू टॉक अबाउट द विज्ञान भारती, सो इट इज प्रीवियसली नोन एज स्वदेशी साइंस मूवमेंट and it is an NGO which works for science popularization and implementation of modern technology and Asian sciences in India. aur ye is MOU mein kya karega, it will map and reach out to various stakeholders to converge with the focus to strengthen bandhan yojana and Unnat Bharat Abhiyan. guys ye jo hai ek flagship program hai of the Ministry of HRD aur is program ke antargat hota kya hai ki ek higher education institute ko विथ एटलीस्ट 5 विलेजेस के साथ लिंक किया जाता है, ताकि उनका इकोनॉमिक और सोशल बेटरमेंट किया जा सके. राइट, अंडर दिस प्रोग्राम ए हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट इज लिंक्ड विद एटलीस्ट 5 विलेजेस फॉर द इकोनॉमिक एंड सोशल बेटरमेंट ऑफ द रूरल कम्युनिटीज. एंड वंदन योजना गाइस ट्राइफेड का एक प्रोग्राम है, और इसके अंतर्गत क्या होता है, इट इज अ वैल्यू एडिशन ब्रांडिंग एंड मार्केटिंग प्रोग्राम फॉर माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस बाय एस्टैब्लिशिंग द वंदन केंद्रास अक्रॉस द कंट्री. ओके, सो वंदन योजना के अंतर्गत मैंने आपको पहले भी बताया कि इसमें क्या होता है, जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है उसके जो मार्केटिंग और ब्रांडिंग है उस पर ध्यान दिया जाता है बाय एस्टैब्लिशिंग वंदन केंद्रास अक्रॉस द कंट्री. ओके, सो दिस वॉज अबाउट दिस न्यूज. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन. क्वेश्चन वॉज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन ऑब्जेक्टिव अंडर द अग्रीमेंट. सो दे कुड एक्सेस न्यूअर प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजीज. येस, दिस इज वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव टू प्रोवाइड देम न्यूअर प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजीज. They could learn product innovation. Yes, this is absolutely correct. They will learn how to mentor. Okay, this is also correct. This MOU will help them to get knowledge about transformational digital systems and handholding. So this is absolutely correct. ये चार हमने benefits पढ़े थे of this MOU.
एंड ऑप्शन ई इज दिस एमओयू विल हेल्प इन एस्टैब्लिशिंग मोर बंधन केंद्रास। नो गाइस, इसके अंदर बंधन केंद्रास एस्टैब्लिश नहीं किए जाएंगे, इट्स जस्ट कि ये बंधन केंद्र जो बंधन प्रोग्राम है उसको सपोर्ट करेगा, उसको बूस्ट करेगा। सो ऑप्शन ई जो है हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, विच मीन्स ऑप्शन ई इज द करेक्ट आंसर। नाउ लेट्स मूव ऑन टू गाइस क्वेश्चन नंबर 4 and 5, विच इज अबाउट द ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्सेज असेसमेंट 2020। सो क्वेश्चन नंबर 4 इज दैट दिस रिपोर्ट दिस असेसमेंट हैज बीन रिलीज बाय विच ऑर्गेनाइजेशन, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने रिलीज किया। एंड क्वेश्चन नंबर 5 इज दैट विद रिस्पेक्ट टू दिस रिपोर्ट टेक द इनकरेक्ट ऑप्शन। ओके, इनमें से हमें इनकरेक्ट ऑप्शन बताना है विद रिस्पेक्ट टू द रिपोर्ट। सो नाउ लेट अस फर्स्ट डिस्कस अबाउट द असेसमेंट रिपोर्ट। सो गाइज, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू दैट देर इज अ लॉट ऑफ डेटा, बहुत सारा डेटा है, एंड ऑल दीज डेटा यू शुड नॉट रिमेंबर, सारा का सारा डेटा आपको याद करने की जरूरत नहीं है। ड्यूरिंग द डिस्कशन आई विल टेल यू विच थिंग विच पार्ट इज इंपॉर्टेंट एंड विच इज नॉट, राइट। सो गाइज, दिस असेसमेंट रिपोर्ट हैज बीन रिलीज बाय यूनाइटेड नेशन फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन विच इज हेडक्वार्टर्ड इन रोम, एंड इट इज हेडेड बाय डायरेक्टर जनरल क्यू डोंगयू, राइट। क्यू डोंगयू इज द डायरेक्टर जनरल ऑफ FAO, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन विच इज द नाम ऑफ यूनाइटेड नेशंस। ओके, एंड अंडर दिस असेसमेंट जो सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर है दैट इज इन चाइना, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, एंड इंडियाज रैंक इज हाउ मच, इंडियाज रैंक इज थर्ड इन द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में इंडिया के जो रैंक है दैट इज थर्ड, नंबर वन चाइना, नंबर टू ऑस्ट्रेलिया। एंड गाइज, इफ यू टॉक अबाउट द कवरेज अंडर दिस असेसमेंट रिपोर्ट, सो इन टोटल देर वर 236 कंट्रीज दैट वर कवर्ड अंडर दिस असेसमेंट रिपोर्ट, एंड मोर देन 60 फॉरेस्ट रिलेटेड वेरिएबल्स वर यूज्ड, एंड दिस असेसमेंट इज फॉर द पीरियड ऑफ 1990 to 2020, 30 ईयर्स का पीरियड इसमें इस्तेमाल किया गया। एंड दिस कंट्री वाला फैक्ट इज इम्पॉर्टेंट कि हाउ मेनी कंट्रीज वर यूज फॉर असेसमेंट फॉर दिस असेसमेंट ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्सेज असेसमेंट 2020। सो ये कंट्री वाला जो पॉइंट है ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, नाउ इफ यू टॉक अबाउट द की हाइलाइट्स गाइस, सो जो हमारा फॉरेस्ट एरिया है वो क्या हो रहा है, कंटिन्यूसली डिक्लाइन हो रहा है। द वर्ल्ड लॉस्ट 178 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ फॉरेस्ट सिंस 1990 से लेके 2020 तक, यानी 30 ईयर्स में वी हैव लॉस्ट इट 178 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ फॉरेस्ट। ओके, एंड जो रेट ऑफ फॉरेस्ट लॉस है दैट इज डिक्लाइनिंग। इन 2010 to 2015 मिलियन हेक्टेयर इट वॉज द नंबर, एंड इन 2015-20 इट इज 10 मिलियन हेक्टेयर। ओके, जो हमारा जो रेट ऑफ फॉरेस्ट लॉस है दैट इज डिक्लाइनिंग, बट यस ओवरऑल जो हमारा फॉरेस्ट एरिया है जो कि कंटिन्यूसली डिक्लाइन कर रहा है सिंस 1990। एंड इफ यू टॉक अबाउट गाइज द हाइएस्ट लॉस एंड हाइएस्ट गेन्स, सो हाइएस्ट लॉस अगर हम कॉन्टिनेंट वाइज बात करते हैं तो हाइएस्ट लॉस हुआ है अफ्रीका में नंबर वन पे, एंड नंबर टू पे इट इज साउथ अमेरिका, एंड हाइएस्ट गेन की अगर हम बात करें तो नंबर वन पे इट इज एशिया, नंबर टू पे ओशिनिया, एंड नंबर थ्री पे इट इज यूरोप। सो दिस यू मस्ट रिमेंबर, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हाइएस्ट लॉस कौन से कॉन्टिनेंट में हुआ दैट इज अफ्रीका, एंड हाइएस्ट गेन कौन से कॉन्टिनेंट में हुआ दैट इज एशिया। ओके, दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जाम। एंड नाउ जो वर्ल्ड का टोटल फॉरेस्ट एरिया है दैट इज 4.06 बिलियन हेक्टेयर्स अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट, विच इज द 31% ऑफ द टोटल लैंड एरिया। This is very important. This can be asked in the exam. Okay, this is important. 31% of the total land area, which is 4.06 billion hectares, पूरी दुनिया का जो कि forest area है. And hectare per person की बात करें तो 0.52 hectare per person पे क्या है forest फैला हुआ है. And जो largest proportion है forest के, that is सबसे ज़्यादा कौन सा है? Tropical 45%. After that, boreal, temperate and subtropical. एंड इन चारों में से यू शुड रिमेंबर अबाउट दिस दैट द लार्जेस्ट प्रपोर्शन ऑफ फॉरेस्ट इज ऑफ द ट्रॉपिकल फॉरेस्ट दैट इज 45%। नाउ हाइएस्ट एंड लोएस्ट कवरेज की अगर हम बात कर लें, सो मोर देन 54% जो वर्ल्ड की है वो 5 कंट्रीज में है, वो है रशियन फेडरेशन, ब्राजील, कैनेडा, USA एंड चाइना, सबसे ज्यादा इन 5 कंट्रीज में है। एंड द हाइएस्ट परसेंटेज ऑफ प्लांटेशन फॉरेस्ट वर इन साउथ अमेरिका वाइल द लोएस्ट वर इन यूरोप। दिस इज गाइज ऑल्सो इंपॉर्टेंट दिस पॉइंट कि जो हाईएस्ट परसेंटेज है प्लांटेशन फॉरेस्ट का दैट इज इन साउथ अमेरिका वाइल द लोएस्ट इज इन यूरोप। एंड जो सबसे ज्यादा इंक्रीज हुआ है इन द फॉरेस्ट दैट आई ऑलरेडी टोल्ड यू इन स्टार्टिंग दैट वाज नंबर वन पे चाइना, नंबर टू पे ऑस्ट्रेलिया, सबसे ज्यादा इंक्रीज है, नंबर थ्री पे इट इज इंडिया, राइट। नंबर वन चाइना, नंबर टू ऑस्ट्रेलिया, नंबर थ्री पे इंडिया, जिसमें सबसे ज्यादा इंक्रीज हुआ है ऑफ द फॉरेस्ट कवर। एंड इफ यू टॉक अबाउट द टोटल प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एरिया, सो इट इज 726 मिलियन हेक्टेयर, एंड इसमें हाईएस्ट शेयर किसका है, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट का एट
31%, ओके, एंड इंक्रीज हो रहा है ये प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एरिया सिंस 1990, और ये इंक्रीज हो गया है बाय 191 मिलियन हेक्टेयर, और जो एनुअल इंक्रीज है वो डिक्रीज हो गई है इन द पीरियड 2010 to 2020. ओके गाइस, सो इतना ही डेटा आपको पढ़ना है, इतना ही डेटा याद करना है, इससे ज़्यादा आपको डेटा याद करने की ज़रूरत नहीं है. और ये वाला जो डेटा है, दिस इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, दिस इज ऑल्सो नॉट इम्पॉर्टेंट, यू शुड रिमेंबर दिस कि जो टोटल प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एरिया है उसमें हाइएस्ट शेयर कौन से कॉन्टिनेंट का है, तो इट इज साउथ अमेरिका एट 31%. ओके, सो गाइज, दिस वॉज अबाउट द असेसमेंट रिपोर्ट. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 4 and 5. सो इट इज क्लियर नाउ दैट दिस रिपोर्ट हैज बीन रिलीज बाय UNFAO, United Nation Food and Agriculture Organization. And if you talk about question number 5, we have to find the incorrect option. So let us read the options. The FRA 2020 has examined the status of and trends in forest related variables from 2000 to 2020. No, it is from the period 1990 to 2020. यानी कि 30 साल के पीरियड के लिए इस असेसमेंट रिपोर्ट को बनाया गया है. सो हमारा जो इनकरेक्ट ऑप्शन है वो यही है, यानी ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर. लेट अस read out the other options also. The largest proportion of the world's forests were of tropical, 45%. This is absolutely correct. Highest loss Africa mein hai. World ka total forest area is this, which is the 31%. And South America has the highest share of total protected area. So option A, guys, is the correct answer. And this report is very important for all the exam. UPSC ke liye important hai, state PSC ke liye, RBI grade B, ESI section, and also NABARD ke liye bhi ye kaafi zyada important hai. So isko acche se aap yaad kar le. And अच्छे से पढ़ लें, ओके. एंड गाइज, दैट्स इट फॉर द सेशन टुडे. आई होप यू लाइक इट. फॉर मोर अपडेट्स डू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन. आपको ये सेशन कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.